समस्त सुप्रभात ए फूल मैंने सत्य जमी आमको अभिनंदन जनाउछंती। या हूँ आज शनिवार दिन आम पिला माने आम एक्सरसाइज करुले आम प्लेग्राउंड रे आप देखते सूर्य नमस्कार करा हूँ ओडिया पोखयो दिवस पालन अवसर में आम समस्ते जमा होते आम वर्चुअल स्टूडियो रूम रे जोठारे आम बंदनीय बरपुत्र मानकर बहुत सुंदर वीडियोटे प्रदर्शन कराइला आम सुंदरगढ़ स्टूडियो रु ऑनलाइन आप देखिपे बहुत ही बढ़िया वीडियोटे होता आम ओडिशार ऐतिह्य आमर ओडिशार संस्कृति कला ये सब विषय आमको कहला बरपुत्र मान विषय आमको कहगला। सुंदर प्रदर्शनी देख सारापर आम आम क्लासरूम को गलु से पाठ पढ़िलु समस्ते एवं घर को फेरिलु लंच कर सारापर आईटा हूँ इवनिंग समय ब्यूटीफुल टी इंडीड।